दोस्तों मैं आज बताऊंगा आपको इस वीडियो में सॉइल फाउंडेशन के बारे में। सॉइल फाउंडेशन आखिर है क्या और कैसे किया जाता है, बने रहिएगा हमारे लास्ट तक वीडियो में। दोस्तों मैं सतीश सिंह यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप देख रहे हैं। दोस्तों अगर आप नए आए हैं मेरे चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटी का निशान दबा दीजिए ताकि आपको न्यू नोटिफिकेशन मिलता रहे जब भी मैं ऐसे वीडियो डालूं। अगर आपको ऐसे वीडियो में इंटरेस्ट है तो प्लीज़ दोस्तों बेल आइकन घंटी का निशान ज़रूर दबा दीजिएगा। ये दोस्तों अपना सैनी मशीन है जो सॉइल फाउंडेशन का काम कर रही है। अभी सूरत मेट्रो